वो वक्त ना आसानी से कटता नहीं, वो वक्त ना आसानी से कटता नहीं। सीने का दर्द है जो आसानी से मिटता ही नहीं। एक आदत से बन गए हो तुम, एक आदत से बन गए हो तुम जो आसानी से छूटता ही नहीं। ख्वाहिश हो तो मेरी जरूरत नहीं। बस अब थक गई हो इंतजार करते करते, बस अब थक गई हो इंतजार करते करते। खुद से ही रूठ गई हूँ तुझको मनाते मनाते। लेकिन बस अब और नहीं। हम आना टूटी जरूर हूं पर बिखरी तो नहीं। हम आना रोई जरूर हूं